और एक चीज आप ध्यान में रखिए कि अगर आपको कोई सिरप खरीदने हैं तो हमेशा लेबल्ड और स्टैंडर्ड फार्मास्यूटिकल कंपनीज के द्वारा बनाए गए ही सिरप्स आप खरीद लो। और कोई बिकाऊ, कोई सस्ता विदाउट लेबल्ड सिरप दे रहा है तो आप मत ले लो। और ये जो सस्ते बिकाऊ और विदाउट लेबल्ड सिरप्स है ना, उसमें हमेशा डाइएथिलीन ग्लाइकोल यूज किया जाता है, जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ज्यादा टॉक्सिक है। इतना टॉक्सिक है कि वो आपका किडनी फेल कर सकता है। और इसकी वजह से आप देख के ले लो, देख के खरीद लो। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि इतने झंझट में पढ़ना ही क्यों है। मेरे भी मन में वही आ रहा है कि कब सिर्फ लेना ही क्यों है, अगर कोई अन्य विकल्प मौजूद है तो वही ले लेंगे, है ना। होम रेमेडीज की तरफ ही आप जाओ। अब घर के उपाय क्या क्या है, मतलब होम रेमेडीज एग्जैक्टली क्या क्या है। अगर आपको सर्दी जुकाम है तो आपने देखा होगा कि आप स्टीम ले लेते हो कभी कभार, है ना। तो वही कंटिन्यू करो। मतलब स्टीम लेना मतलब ह्यूमिडिफाइड एयर अंदर ले लेना, जिसकी वजह से आपको सांस लेने में आसानी हो जाती है। और अगर आपके बच्चे का नाक बंद है, जुकाम है, प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप एक सलाइन नेसल ड्रॉप मिलता है, वो ले लो। उसमें कोई केमिकल यूज नहीं है, आप ले सकते हो और पूरी तरीके से बच्चों के लिए सेफ है। तो थैंक यू एवरीवन फॉर लिसनिंग टू माय वीडियो टिल द लास्ट सो पेशेंटली। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।